वेलकम टू गाइस माओ इलेक्ट्रॉनिक्स दावनगिरी। गाइस यहाँ पर देख सकते हैं आप एक एम्पलीफायर आया हुआ है हमारे पास 250 वाट का। आउजा नहीं है, लोकल है, नॉर्मल में। हम ये एम्पलीफायर को फुल वॉल्यूम सर्विस करें। यहाँ पर देख सकते हैं आप, फुल वॉल्यूम सर्विस करें। उसके बाद थोड़ा काम था, ये शॉर्ट हो चुका था, ये भी हम न्यू डाले। उसके बाद थोड़ा इधर पूरा काम था, पूरा का पूरा हमने सही कर दिया। यहाँ पर देख सकते हैं आप। और उसके बाद ये स्विच वगैरह गया था, स्विच भी रेडी करे हमें। यहाँ पर दिख रहा होगा आपको ये स्विच इसका इंडिकेटर काम नहीं कर रहा था, इंडिकेटर भी हमने रिपेयर कर दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, इस तरह का हमारा एम्पलीफायर पूरा रेडी हो चुका है ठीक ठाक से। अभी ऑन करेंगे गाइस। यहाँ पर देखो गाइस, ऑन हो चुका है। अभी इसका हम एक माइक डाल के चेक करेंगे। हेलो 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 चेक, हेलो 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 चेक, हेलो हेलो। देखिए गाइस, इस तरह का है। अभी हमारा पूरा सिस्टम तो रेडी हो चुका है। इस तरह का किसी को भी आपको सर्विस वगैरह कराना है तो हमसे कांटेक्ट करें। और इस तरह का एम्पलीफायर बनाना चाहे तो ट्रैक्टर के लिए, अपिएटो के लिए, जिस किसी को भी चाहिए तो कांटेक्ट करें। यहाँ देखो, यहाँ भी है इस तरह का पूरा न्यू के हम बना के देते हैं। न्यू 4 चैनल 2 चैनल जैसा भी हो बना के देते गए से। किसी को चाहिए तो कांटेक्ट करें और आगे वीडियो शेयर करें गई से। लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो गई से। और अच्छा से अच्छा हम बना के देने की कोशिश करेंगे गई से। पूरा अब हम रेडी हो चुका। अब हम कस्टमर को ये पूरा पैक करके गई से भेजेंगे। उसके बाद इतना ही है इसका वीडियो। ओके गाइस, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।